आज का मिनी व्लॉग स्टार्ट होता है शाम के समय से। शाम के समय पे हम सभी कबूतरों खोल देते हैं, पानी वानी सब रख देते हैं, दाना भी दे देते हैं। आज मैं आपको हमारे सेटअप के बच्चों का शौक कराने वाला हूँ। ये है हमारे रेड पेयर का बच्चा, ये वाइट निकलेगा शायद से। ये दोनों हमारे साजनपुरी के बच्चे हैं। आज हमारे कबूतर उड़ा दिए।